हेलो दोस्तों, आज जिस गाने का मैं आपको हिंदी में मतलब बताऊंगा उसका नाम है सिन, जिसे खुद सिद्धू मूसेवाले ने लिखा है, गाया है और कंपोज भी किया है, और इसका म्यूजिक दिया है द किड ने। दोस्तों, गाने का जो टाइटल है सिन, इसका मतलब होता है पाप या अपराध भी बोल सकते हैं। तो देखते हैं इस गाने का हिंदी में मतलब क्या है। गाने की फर्स्ट लाइन है, वो कलम चो वायलेंट ने राइमा लिखियाँ, ते बॉडी विचो अंता दा क्रोध बलिए, जग उत्ते अंता दी चढ़ाई लिखी है, ते बिना गलो लिखिया विरोध बलिए। मतलब कलम से मैंने हिंसावादी कविताएं लिखी हैं और मेरे शरीर में अनंत क्रोध है, इस दुनिया पर राज करूंगा, ऐसा लिखा हुआ है, और बेवजह का विरोध लिखा है लड़की। नेक्स्ट है, हो जिना नाल हिलू सारी दीन दुनिया, मेरे हाथों होने कांड भिन्न भिन्न लिखे ने। मतलब जिससे ये सारी दुनिया हिल जाएगी, मेरे हाथों से ऐसे कई भिन्न भिन्न कांड होने लिखे हैं। नेक्स्ट है, वो जट दी जवानी विच तू मिठी है, ते बाकी सारी लाइफ विच सिन लिखे ने। ये लाइन 2 बार है। मतलब लड़के की जवानी के टाइम पे तो उसके साथ है लड़की, और बाकी जो बची हुई जिंदगी है उसमें पाप मतलब अपराध होने लिखे हैं। नेक्स्ट है, टैलेंट नाल राज करूँ दिला उत्ते नी, वड्डे वड्डियां दे गोडे करूँ बैंड लिखिया, ओजी वाइब अते जट मत जट दी करियर कईयां दे करूगी यह एंड लिखिया। मतलब मैं अपनी प्रतिभा से सबके दिलों पर राज करूंगा, बड़े बड़े लोगों के घुटने टिकवा दूंगा, ऐसा लिखा है। ओजी वाइब और जट मतलब लड़के की जो बुद्धि है, ये दोनों कईयों के करियर खत्म करेंगे, ऐसा किस्मत में लिखा हुआ है। दोस्तों, ओजी वाइब का पूरा नाम है ओरिजिनल गैंगस्टर बीट। मतलब किसी पुराने गाने को जब हम रिमिक्स करते हैं या एक नई बीट या म्यूजिक देते हैं तो उसको ओजी वाइब बोला जाता है। नेक्स्ट है, रब बन बैठे तोरने या जग तो लैने बदले कईयां तो गिन गिन लिखे ने, वो जट दी जवानी विच तू मिठी है, ते बाकी सारी लाइफ विच सिन लिखे ने। मतलब जो भगवान बने बैठे हैं वो सब इस दुनिया से रवाना करने हैं, लेने हैं बदले कईयों से गिन गिन कर, ऐसा लिखा है। लड़के की जवानी के समय तू साथ है लड़की, और बाकी सारी बची हुई जिंदगी में पाप मतलब अपराध होने लिखे हैं। नेक्स्ट है, माड़े बंदिया ना आन जान लिखिया, ते पैसे की कमाई बड़ी मोटी लिखी है, कदे कदे मिलन नू आ जाया करी, मेरे कर्मा च जेल विचों रोटी लिखी है। मतलब जोर लोगों के साथ मिलना जुलना लिखा है, और पैसे की कमाई बेशुमार लिखी है, कभी कभी मुझे मिलने आ जाया करना, मेरी किस्मत में जेल की रोटी खाना भी लिखा है। नेक्स्ट है, सुनिया मैं 4 दिना दिए जिंदगी, रोलियां दे विच मेरे 3 लिखे ने, वो जट दी जवानी विच तू मिठी है, ते बाकी सारी लाइफ विच सिन लिखे ने। मतलब सुना है मैंने कि 4 दिन की होती है जिंदगी, जिसमें से 3 दिन मेरे शोर शराबे के ही लिखे हुए हैं, लड़के की जवानी में तू साथ है लड़की, और बाकी बची हुई जिंदगी में पाप होने लिखे। नेक्स्ट है, वो डब नाल पौना किलो भार लिखिया, ते वैरियां लई दुनिया ये सारी लिखी है, और किसे नाल नहीं सिद्धू मूसे वाले दी, बस एक बाप नाल ही यारी लिखी है। डब मतलब बगल में पौना किलोग्राम जो 750 ग्राम की पिस्टल आती है वो रखी हुई है, ऐसा लिखा है। और दुश्मनों के लिए ये सारी दुनिया लिखी है, सिद्धू मूसे वाले की किसी के साथ यारी नहीं है, बस एक अपने पिता के साथ ही यारी लिखी है। और लास्ट पैरा है, लल्ली शल्ली सर्कलों बाहर रखी है, चुनवे ही बंदे असी एन लिखे ने, और जट दी जवानी विच तू मिठी है, ते बाकी सारी लाइफ विच सिन लिखे ने। मतलब फालतू लोग हमने अपने दायरे से बाहर रखे हुए हैं, खास चुने हुए बंदे ही हमने अपने साथ रखे हुए हैं। लड़के की जवानी के टाइम पे तू साथ है लड़की, और बाकी बची हुई जिंदगी में पाप मतलब अपराध होने लिखे हैं। दोस्तों, ये गाना आपको कैसा लगा एक बार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और नए नए वीडियोज़ के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलें। थैंक यू।